दोस्तों यहाँ पे ये बूढ़ी औरत एक बोतल में पानी भर रही होती है, तभी यहाँ पे ये लड़का लड़की आते हैं। लड़का बूढ़ी औरत का मजाक बनाता है, ये लड़की इस लड़के को चाटा लगाती है और इससे ब्रेकअप करके वहाँ से चली जाती है। को काफी ज्यादा बुरा लगता है और वो अपनी गर्लफ्रेंड को मनाने के चक्कर में बूढ़ी औरत के लिए कुछ बनाने को सोचता है और फिर ये एक लकड़ी को लेकर उससे कुछ बनाने लगता है। दोस्तों मुझे पता है अभी ये लड़का जो भी चीज बना रहा है वो अभी आपको बिल्कुल भी समझ ना आ रहा होगा, लेकिन जब आप इसे लास्ट में देखेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको एक जरूरी सूचना, अगर आप अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं तो हमारे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए दोस्तों काफी ज्यादा कड़ी मेहनत के बाद उस लड़के ने इस बूढ़ी औरत के लिए कितना सुंदर बोतल बनाया है, जो कि देखने में बहुत ही ज्यादा सुंदर लग रहा है। अगर मेरी इस वीडियो को आप पसंद करते हैं तो गाइस इसे शेयर कर दीजिए और कमेंट में लिख कर बताइए कि हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी।